नमस्ते, रामकृष्ण हरी। महाराष्ट्र से मैं डॉक्टर विलास जगन्नाथ शिंदे आपका सहर्ष स्वागत करता हूं। अभी थोड़ा सर्दी है, खांसी हो गई, दम लग रहा है, तो नाना प्रकार की शंका हमारे मन में आ जाती है क्योंकि वातावरण थोड़ा भयावह है। तो इसके लिए क्या घरेलू उपाय आजमाएं, इसके लिए क्या घरेलू प्रयोग करें। तो दो प्रयोग आपके सामने में पेश कर रहा हूँ। अड़ुलसा पत्ता, अड़ुलसा कफ सिरप आप सभी लोगों को मालूम रहेगा। अड़ुलसा पत्ते का रस लीजिए, 1 चम्मच रस लीजिए, उसमें अच्छा क्वालिटी का शहद मिक्स कीजिए। 1 चम्मच अच्छा क्वालिटी का शहद, मैंने 1 चम्मच अड़ुलसा का रस और 1 चम्मच शहद, और उसमें एक टाकनकार लाही नामक एक औषधि मिलती है, आयुर्वेदिक दुकानों में वो उपलब्ध हो जाएगी। तो टाकनकार लाही 1 ग्राम उसमें ऐड कीजिए, और ये मिश्रण यदि बार बार हम चाटन स्वरूप लेते हैं, चटाते हैं, तो बहुत ही अच्छा एकदम सफल परिणाम मिल जाता है। छाती कफ से भरी हुई है वो एकदम अच्छा लग जाएगा। सांस लेने में दिक्कत है तो भी कम हो जाएगी। सांस लेने में परेशानी है वो समस्या कम हो जाएगी। टीबी ग्रस्त जो लोग रहते हैं उनको प्रायः सर्दी और खांसी की वजह से वो ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो उनके लिए एक प्रयोग आपके सामने पेश कर रहा हूँ। वो आजमाया हुआ प्रयोग है, बहुत लोगों को मैं राय देता हूँ। 1 चम्मच अड़ुलसा पत्ते का रस, 1 चम्मच शहद लीजिए, और उसमें त्रिफला चूर्ण आपने सुना होगा। त्रिफला चूर्ण में 3 औषधियों का मिश्रण मिला के त्रिफला चूर्ण तैयार हो जाता है, हरड़ा, बेड़ा, आंवला। तो बेड़ा चूर्ण आप लीजिए। बेड़ा चूर्ण की ऊपर जो साल रहती है उसकी पाउडर 2 चम्मच वो मिक्स कीजिए। 1 चम्मच अड़ुलसा का पत्ते का रस, 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच बेहड़ा चूर्ण उसकी पाउडर आप ऐड करके यदि आप चाटन स्वरूप में लेते हैं तो बहुत ही अच्छा सफल परिणाम मिल जाता है। सर्दी खांसी ज़्यादा दिन रहे तो बुखार भी आ जाता है। तो यह घरेलू उपाय बहुत लोगों के ऊपर आजमाया हुआ है। यह उपाय आप अवश्य करें और इसका फ़ायदा लें। और ऐसे ही नए नए उपायों के लिए हमारा चैनल आप अवश्य सब्सक्राइब करें। ऐसे नए नए घरेलू उपाय जो पारंपरिक उपाय है, जो बहुत लोगों के ऊपर आजमाए हुए हैं और उसके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं, वो उपाय आपके सामने मैं पेश करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो तक, तब तक के लिए रामकृष्ण हरी।